हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों मेरा नाम आर्सर, मैं स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम सैमसंग का FR बाईपास करेंगे विदाउट एनी डोंगल, विदाउट एनी कंप्यूटर। तो आप मेरे वीडियो पे बने रहिए दोस्तों। और बिल्कुल फ्री पे सिखाऊंगा आप लोग को। सैमसंग का जो मॉडल है A70, उसको हम FR बाईपास करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने मेरी वीडियो को अब तक नहीं देखा तो जाके देख लीजिए। मैंने मिरेकल क्रैक, सॉरी, MRT क्रैक वगैरह डाल रखा है और बहुत सारी वीडियो डाल रखी है। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, ऐसे मत जाना। और दोस्तों अगर आप लोग नए हैं मेरे वीडियो पे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं यूनिटी डोंगल का गिव अवे रखूँ तो मेरे चैनल को सपोर्ट कर दीजिए प्लीज़। मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है आप लोग के, क्योंकि जब तक आप सपोर्ट नहीं करेंगे मैं आगे कुछ नहीं कर पाऊँगा। दोस्तों मैं बहुत जल्दी यूनिटी डोंगल का गिव अवे रखूँगा, तो आप कैसे करके मुझे सपोर्ट करिए। आप सपोर्ट करेंगे तो मैं बहुत जल्दी यूनिटी का गिव अवे रखूँगा और यूनिटी किसी एक को मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं हर महीने रखूँ गिव अवे यूनिटी या मिरेकल का या किसी और बॉक्स का, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और थोड़ा सपोर्ट दीजिए। और मेरा चैनल थोड़ा अच्छा चलने लगा तो मैं बहुत कुछ करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो में दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा सैमसंग का मॉडल A70। तो हम देखते हैं, इस पर FR भी लगा हुआ है, आप लोग को दिखा देता हूँ मैं। दोस्तों यहाँ पे FR भी लगा हुआ है। तो हम सबसे पहले स्क्रीनशॉट वाला मेथड ट्राई करते हैं। स्क्रीनशॉट वाला मेथड काम करता है नहीं। माफ़ करना दोस्तों, मेरा बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा ख़राब है। दोस्तों स्क्रीनशॉट वाला मेथड काम नहीं कर रहा, तो हम लोग सेटिंग में जाएंगे, कीबोर्ड की सेटिंग में। कीबोर्ड की सेटिंग में जाने के बाद हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद हम लोग यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाएंगे। उसके बाद दोस्तों हमको जाना है आंसरिंग में जाके आंसर ऑटोमेटिकली पे क्लिक करके हमको यहाँ पे ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पे डबल फिंगर जो आपके दोनों उंगलियों हैं उनको डबल टैप करना है 2 से 3 बार। अगर यहाँ पे नहीं होता है तो आपको फिर से 2 से 3 बार ट्राई करना पड़ेगा। तो हमको बाहर फेंक दिया, तो हम फिर से जाएंगे इसके अंदर, फिर से ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर फिर से हम ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर भी हमको बाहर फेंक दिया, फिर से हम ट्राई करेंगे। दोस्तों ये बिल्कुल नया मेथड है दोस्तों, फिर से ट्राई करेंगे हम। दोस्तों आपको ट्राई करते रहने का है। फिर से वहाँ पे जाएंगे और फिर से ट्राई करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐप इन्फो आ गया, इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग का आइकन बना है, वहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद हम कॉल रिकॉर्ड में जाएंगे। कॉल रिकॉर्डिंग ओपन करते हैं, यहाँ पे ID कार्ड खुल जाएगा। तो आपको यहाँ पे बस कुछ नहीं करना है, आपका जो APK क्विक का शॉर्टकट मेकर टाइम, उसको आप ID कार्ड में डाल दीजिएगा। उसके बाद ID कार्ड लगानी है अपनी। तो हम ID कार्ड लगा लेते हैं दोस्तों। हम सबसे पहले इसका सिम स्लॉट निकालते हैं। सिम स्लॉट निकालने के बाद हम हमारा SD कार्ड इसमें डालेंगे जिसमें हमने APK डाल रखा है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने एडी कार्ड लगा चुके हैं। हम एडी कार्ड लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम इसको इंस्टॉल करेंगे जो एपीके। अब हम यहाँ पे ओपन करेंगे इसको। दोस्तों ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ढूंढना है सेटिंग को। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर करना प्लीज़, क्योंकि मैं हर वीडियो लाता रहूँगा ऐसी। तो हमको यहाँ पे जाएंगे बायोमेट्रिक में जाके फिंगरप्रिंट में जाएंगे। फिंगरप्रिंट में जाके हम यहाँ पे कोई भी पिन ऐड कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे 1 2 3 4 डाल लेता हूँ, अगेन डाल लेता हूँ। तो हम यहाँ पे फिंगर स्कैन नहीं करेंगे, बैक जाएंगे पूरा बैक जाएंगे। अब बैक जाने के बाद हम लोग नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों ये है ट्रिक। यहाँ पे पिन मांगा है तो 1 2 3 4 डाल दीजिए। तो ये आपका FRP बाईपास हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे स्किप करना है आप लोग को। दोस्तों अगर आप मेरी वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर भी हमें स्किप करना है दोस्तों। स्किप करने के बाद यस और गाइस देखिए आप हमने FRP बाईपास कर ली है। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग की ज़रूरत है मुझे सपोर्ट की, तो मुझे प्लीज़ सपोर्ट करते रहिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय, जय हिंद दोस्तों।